मेरे नाना और नानी हैं, गाय का दूध निकाल रहे हैं। नहीं। ये नारियल के पेड़ हैं। ये देखो बहुत सारे गाय हैं और इधर छोटे छोटे बछड़े भी हैं। ना ये मेरे नाना नानी के डेरी हैं। खाओ इधर देखो। यहाँ पे बहुत सारे नारियल के पेड़ हैं। ये प्यारे प्यारे छोटे छोटे बछड़े हैं। इधर रात में सब गाय इधर सोते इधर रहते हैं। जब मेरे नाना नानी दूध निकाले कर ले जाएंगे घर को, उस टाइम सारे लोग आएंगे अपना अपना दूध लेने और बाद में जितना दूध बचेगा वो मैं पी लूंगी। नहीं। ये यम्मी यम्मी टेस्टी टेस्टी। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? वृक्ष भी रखे हैं कभी काम आने के लिए। ये नानी के प्यारे प्यारे गाय हैं। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। ये वाइट कलर का है, सफेद कलर का। यहाँ पे भी है, ये देखो। उधर भी 3 हैं। उधर उनका दूध निकल रहे थे मेरे नाना नानी। क्या यम्मी टेस्टी। वाइट वाइट। यस यस यस। वो बच्चा पी रहा है दूध उसकी मम्मी से। वो देखो कितने लंबे लंबे पेड़ हैं नारियल के। कितना प्यारा है छोटू सा बछड़ा। आज मैं नानी के घर आई हूँ ना, आज ही आई हूँ, तो वो मुझे देखकर डर रहा है कि ये कौन है। अरे अरे देखो डर रहा है। अभी दूसरे गाय का दूध निकालेंगे, शायद उसका। वो देखो उधर एक क्या तुम जाओ। अब उसके बछड़े को भी दूध पिलाएंगे और दूध भी निकालेंगे। मेरी नानी बकेट लेकर दूध निकालने के लिए आ रही है। यम्मी यम्मी टेस्टी टेस्टी दूध। यम यम। मेरा तो अभी से पीने का मन कर रहा है, लेकिन क्या करूं। पी लो। अब इस गाय का दूध निकालेंगे, फिर बहुत सारा दूध हो जाएगा। मन करता है कि सारा दूध मैं ही पी लूं, लेकिन बाकी लोग भी आते हैं लेने। ये देखिए दूध निकल रहा है बकेट में। ये देखिए मेरे नाना ला रहे हैं तीसरा गाय। अब इसका भी दूध निकालेंगे। अब इसको उधर बांध दिया, अब इसका दूध निकालेंगे। ये देखिए छोटा बच्चा अपनी मम्मी का दूध पी रहा है। अल्लाह चलो उधर चलते हैं, उन गायों का हालचाल पूछते हैं।
चलो जी, ये देखिए इधर भी बछड़ा अपनी माँ का दूध पी रहा था। हम आ गए तो पता नहीं स्टॉप पे। चलो स्टार्ट ही हो गया। ये वाला दूध तो मैं ही ले लूंगा। जय माता दी जी।